की वजह से बिल्ली दो चूजे बच्ची से ले गई छीन के। तो आ गए हैं, ये दो चुन्नू मुन्नू से और ले आए हैं। अब इनके अंदर छोड़ते हैं और देखते हैं। ये देखिए लाला, ये चूजा किन्ने किन्ने का बेचते भाई? 10 रुपए का। हाँ जे काटन लवे कोई तो फिर 6 रुपए का। अब ये एक्टिव देखिए कितने हैं माशाल्लाह, 9 दिन के चूजे हैं और इनकी भाग दौड़ देखिए। 50 रुपए के किन्ने लैन लगे ने बच्चे? 6। 50 रुपए के 6। दूर दराज इलाकों में कुछ 10, 15, 20 कार्टन हो ना तो वो मैं हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। या अच्छा, ब्रूडर बनाने के लिए ना ये देखिए, ये 2 बल्ब हमने इसके अंदर लगाए हैं। ये देखिए, ये होल्डर गत्ते के साथ लगा के इनके दाना चुगने का अंदाज़ देखिए। अब ये चूज़े 5 रुपए 6 रुपए का कैसे मिलता है, ये सवाल आपका। और ये पलते नहीं हैं, मेरे पास पल रहे हैं आपके सामने, ये सवाल का जवाब आपको दूंगा। इनको खुराक कौन सी खिलाते हैं जो ये पल जाते हैं, तो सारे सवालों के जवाब आज इस वीडियो में आपको मिलने हैं। अच्छा यार, ये 9 दिन के चूज़े हो गए हैं। अब जब मैंने वीडियो अपलोड की थी ना 10 दिन पहले, तो भाई सारे ये अब सवाल कर रहे हैं कमेंट में बार बार। चंद सवाल हैं जो कि यूट्यूब AI सिस्टम ने भी मुझ तक पहुंचाए हैं कि आप लोगों की डिमांड क्या। सबसे पहले सवाल आप ये कर रहे हैं कि ये चूज़ा भाई 5-6 रुपए का तो मिल ही नहीं सकता, कहाँ से मिलता है? आज आपको मैं सौदे होते हुए दिखाता हूँ, वहाँ पे चलते हैं और आपको दिखाता हूँ कि कितने कितने का बच्चे ख़रीद रहे हैं और कितने कितने का कार्टन मिल रहा है। अब इस बच्चे ने 600 का कार्टन लिया, 100 चूज़े का 6 का इसको पड़ा और यह आवाज़ लगा रहा है 10 रुपये 10 रुपये, रोड के ऊपर रख के कमाई कर रहा है। लाला, ये चूज़ा किन्ने किन्ने का बेचते भाई? 10 रुपए का। हाँ जे कार्टन लवे कोई तो फिर 6 रुपए का, 600 का कार्टन। तो एक चूज़ा लवे कोई 10 रुपए का। अब चलते हैं मेन डीलर के पास कि वो कितने कितने का दे रहा है। आपको लाइव ख़रीदारी दिखाता हूँ और मैं आपको बता दूँ, ये कसूर की वीडियो मैं दिखा रहा हूँ, कसूर सब्ज़ी मंडी के अंदर। ये वो भाई है मेन डीलर कसूर का, जिसका पिछली वीडियो में आपने इंटरव्यू भी देखा और सारी मैंने डिटेल बताई थी। अब ख़रीदारी देखिए। 6 रुपए का चूजा पवेगा, 600 का डब्बा आगे 500 का डब्बा रहे 6 रुपए। पहले किन्ने का विकता ही? 5 रुपए तो हूँ 6 रुपए का हो गया, बढ़ गया पिछों 100 रुपया। जिमें जिमें मौसम तब्दील होता जाएगा। अच्छा जे कोई 1-2 करके लेंदा है तो 10 रुपए का होंदा है। सिंगल पीस 10 रुपए का, पूरा कार्टन 600 का, 6 रुपए का पेगा। अच्छा 50 रुपए के किन्ने लैन लगे ने बच्चे? 6। 50 रुपए के 6। अच्छा जी, 50 रुपए के 5 की बजाय 6 चूज़े मिल रहे हैं बच्चे को। 50 रुपए के 6 चूज़े मिल जाएंगे। यानी कि अभी आपने देख लिया कि सिंगल चूज़ा 10 रुपए का मिल रहा है और अगर कार्टन लेते हैं तो वो अब 6 रुपए का हो गया, 600 का कार्टन हो गया। क्योंकि मौसम तब्दील हो रहा है, धूप निकलना शुरू हो गई है तो इसका रेट बढ़ता जाएगा। अच्छा जी, अपने 9 दिन के चूज़ों में अब ये 1 दिन का चूज़ा दोबारा से ले जाके छोड़ते हैं और देखते हैं कि ये उनमें किस तरह लगता है। ये लेके चलते हैं, अभी 9 दिन के चूज़ों के अंदर छोड़ते हैं इसको। तो अभी आपने देखा कि 50 रुपए के 6 चूज़े। अब कोई शक की बात नहीं रही कि इतना सस्ता चूज़ा कसूर से मिल रहा है। जो भाई कमेंट में पूछते हैं ना कि यार इतने का चूज़ा कैसे मिल सकता है, तो अब लाइव आपको दिखाने का मकसद यह था कि आपको पता चले कि एक पीस कितने का मिलता है, कार्टन कितने का मिलता है। अब बहुत सारी आइटम प्रोडक्ट हैं जो मैं भाइयों को सप्लाई दे रहा हूं, लेकिन ये जानदार चीज़ है, ये बिल्टी नहीं हो सकता, बस पे रख के भेजा जाता है। इसका आसान तरीका है, जो भाई ख़रीदना चाहता है ना 2-3 कार्टन, वो खुद आए, आके यहाँ से लेके गाड़ी में अपने साथ सवारियों वाली गाड़ी में रख के ले जाए। दूर दराज इलाकों में कुछ 10, 15, 20 कार्टन हो ना तो वो मैं हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, यहाँ से भिजवाने के लिए तैयार हूँ। क्योंकि यहाँ से अगर हम जाएँगे गाड़ी पर रखवाएँगे तो उसके लिए अड्डे में जाने का ख़र्चा होगा, दूर दराज इलाकों में तो लाहौर जाके रखवाने पड़ेंगे। लें जी, अच्छा अब हम घर तो आ गए हैं, ये 2 चुन्नू मुन्नू से और ले आए हैं। अब इनके अंदर छोड़ते हैं और देखते हैं। ये देखिए, अब ये 2 चुन्ने मुन्ने देखिए कितने छोटे लग रहे हैं और इनके साथ 9 दिन के देखिए, ये 1.5 दिन के चूज़े हैं, 2 जो आज लेके आए हैं। अब देखिए, अब इनको हमने ब्रूडर के अंदर रख दिया। ब्रूडर का दोबारा तरीका आपको बता देता हूँ कि आपने किस तरह से तैयार करना है।
मुकम्मल प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। अब देखिए 9 दिन के चूज़ों के पार भी निकल आए हैं। ये देखिए ये वाइट पार इनके बड़े बड़े हो गए हैं और ये माशाल्लाह से एक्टिव देखिए, ये देखिए। अच्छा, ये 9 दिन के चूज़ों की झलकियाँ देख लीजिए, शुरू दिन से आज तक ये किस किस तरह के लगते रहे हैं। फिर मैं आपको ब्रूडर का तरीका दिखाता हूँ कि ये पालने के लिए ब्रूडर क्यों ज़रूरी है। ब्रूडर के अलावा ये नहीं पलेंगे, इनको पहले ब्रूडर के अंदर रखना पड़ेगा जो कि सस्ता बनता है जी। तो भाईजान 5 दिन के हो गए हैं जी चूज़े। अब वो भाई कमेंट करें ज़रा जो कहते हैं कि पलते नहीं हैं चूज़े। अच्छा जी 7 दिन के हो गए हैं, 2 4 6 8 चूज़े हैं। दो धूप में खुला छोड़ने की वजह से बिल्ली 2 चूज़े बच्ची से ले गई छीन के, ढीला हो गया। बाकी माशाल्लाह एक्टिव है। ब्रूडर से बाहर रखने का जो रिज़ल्ट था वो गलत निकला हमारा तजुर्बा, तो ये ब्रूडर के अंदर ही रखने चाहिए हमें। लें जी माशाल्लाह आज ये 9 दिन के हो गए हैं और एक्टिव देखिए माशाल्लाह, ये देखिए। ये अब ब्रूडर में रखना बहुत ज़रूरी होता है, तभी ये चूज़े पलते हैं। कसूर से आप लोगों को चूज़े मिलेंगे, पूरी गारंटी के साथ कह रहा हूँ। मौजूदा रेट ओरिजिनल है। अब भाई पूछते हैं ना कि नहीं मिलते, तो भाई अब मैंने लाइव दिखा दिया, मेरी किसी वीडियो में फ़ेक चीज़ आपको नज़र नहीं आएगी। अच्छा, ब्रूडर बनाने के लिए ना ये देखिए ये 2 बल्ब हमने इसके अंदर लगाए हैं। ये देखिए ये होल्डर गत्ते के साथ लगा के, ये 40 वाट का हमने लगाया हीट वाला और ये 0 का है। पहले हमने ये वाला 0 का बल्ब लगाया था, ये रोशनी के लिए LED लगाया ये वाला, और ये हीट के लिए। इसकी जगह पे ये 0 का भी लग सकता है, ये अमूमन 5 वाट का होता है। और ये हमने इसलिए उतारा कि ये जो कार्टन है ना हमारा, इसकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा थी, तो ये मुकम्मल हीट नहीं कर रहा था। अगर कार्टन ये इतना होता ना, आम बिस्किट वगैरह का कार्टन आपने लगाना, उसके अंदर ये बल्ब भी काम पूरा करेगा। तो अब इसका टेम्परेचर देखिए, ये वाला टेम्परेचर कार्टन के अंदर का 31.5, ऊपर वाला रूम का है, रूम का देख लीजिए दरवाज़ा भी बंद है, तो इसके बावजूद 16 है, इसमें सर्वाइव नहीं कर सकते। ये वाला जो ये देखिए सेंसर अंदर जा रहा है, ये हमें टेम्परेचर बाहर दे रहा है, बता रहा है 31.4। अब इसके अंदर ये अच्छी तरह सर्वाइव करेंगे। 2 आपने बल्ब लगा लेने हैं, एक LED बल्ब 0 का जो कि आपको रोशनी प्रोवाइड करेगा, और एक ये 0 का इसकी जगह पे हीट का। ये 2 कार्टन के साथ होल्डर लगा के, ये देखिए ये तारें लगी हुई हैं, एक तार इधर से आ रही है, एक तार इधर से आ रही है, बस इतना सा काम है ब्रूडर का। और इसके अंदर ही इनको खुराक और पानी डाल देते हैं, ये देखिए। और माशाल्लाह से ये बिल्कुल एक्टिव फिर रहे हैं। अब ये ग्रोथ कर रहे हैं, इसके अंदर 15 दिन इनको और रखेंगे हम, धूप निकल आएगी, मौसम सेट हो जाएगा तो बाहर निकाल देंगे। कॉल हैचरी वालों के कि इनको वैक्सीन उन्होंने खुद ही की होती है, और वैक्सीन मैंने तो ना कोई की है और ना मेरा कोई इरादा है, इसी तरह से पलेंगे। और ख़ुराक की बात करें तो ये देखिए ये 14 नंबर PS फीड है, PS बारीक फीड होती है, 14 नंबर PS फीड है। अगर आपको बड़ी फीड मिले ना 14 नंबर, उसको आपने ग्राइंड कर लेना है। पहले 15 दिन तो आपने इस तरह की ग्राइंड बारीक खुराक देनी है, जिस तरह मैंने ये ग्राइंड किया हुआ है। तो ये खुराक आप इनको दें। ये देखिए पानी का बर्तन मैं इनके आगे रख देता हूँ, जब जैसे पानी रखता हूँ ये पीना शुरू कर देते हैं, पानी रख दें, खुराक रखते हैं, और ये सर्वाइव करते रहेंगे। जनवरी का पूरा महीना आप इनको टेम्परेचर में रखें, इस तरह ब्रूडर में बाहर निकाल दें, तो इंशाल्लाह ये पल जाएंगे, किसी किस्म का मसला नहीं होगा। अब आपका सारा मसला मेरे ख्याल में हल हो जाना चाहिए कि ये कितने का मिलता है, पलता कैसे है, खुराक क्या खिलानी है।